हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज एक हमारे पास 4440 का एम्पलीफायर बोर्ड देख रहे हो। दोस्तों काफ़ी दोस्तों के मेरे पास ऐसे कमेंट आते हैं, इसमें उनका एक ही प्रॉब्लम रहती है कि इसमें हमारी जो भर की आवाज़ है उसको हम कैसे क्लियर करें। फिलहाल आई होप हमने और भी ज़्यादा वीडियो बनाकर डाल रखी है, पर उन्हें हो सकता है उनके पास वह वीडियो पहुँची ना हो या उन्हें वो वीडियो देखी ना हो, न उनके पास सही टाइम पे पहुँचती ना हो। इसी चक्कर में उनको आज तक इस प्रॉब्लम का फेस करना पड़ रहा है। अगर आपके पास ये वीडियो पहुँच रही है तो आप 100% अपने 4440 के जो भर की आवाज़ है, जो इसमें हमिंग की सब साउंड होते हैं, जैसे हमिंग और नॉइज़ सभी कुछ कहते हैं। उसको हमिंग भी कह सकते हैं, नॉइज़ भी कह सकते हैं। दोस्तों इसमें जितनी प्रकार की आवाज़ होती है वो सारी आवाज़ हमारी इस वीडियो में आज हम इसमें बंद कर देंगे बिल्कुल प्रॉपरली। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट। वीडियो बहुत छोटी बनेगी दोस्तों। अगर वीडियो आपको चाहिए, वीडियो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जो करना। हम दोस्तों इसमें अपना जैसे हम यहाँ पर अपना करंट ऑन करेंगे, जैसे हमने ये ऑन कर दिया। अब जैसे हमने यहाँ पर वॉल्यूम बिल्कुल भी फुल नहीं करी है, वॉल्यूम को फुल करेंगे। आप दोस्तों में देख सकते हो दोस्तों, दो स्पीकर मैं पहले ही यहाँ पर ऐड कर रखे हैं, दोनों ही हमारे बज रहे हैं। आप ये वाला चाहे चेक कर सकते हो दोस्तों, चाहे आप ये वाला चेक कर लो दोस्तों। दोनों ही स्पीकर हमारे बज रहे हैं। अब दोस्तों इसमें क्या प्रॉब्लम है, जैसे हम थोड़ा साउंड कम करते हैं इसमें दोस्तों क्या होता है, जब इसमें हाथ इस तरह लगाते हैं तो दोस्तों हमारी ये हमिंग हमारी बंद हो जाती है। जैसे कि तब ये हमारी हमिंग प्रॉपर ही बंद हो गई। अब इस हमिंग को बिल्कुल ही बंद करने का क्या तरीका होता है दोस्तों, बिल्कुल ही हमिंग बंद करने का दोस्तों क्या रीज़न है, बिल्कुल आप प्रॉपरली इस हमिंग को बिल्कुल ही ख़त्म कैसे करें दोस्तों। बिल्कुल ही ख़त्म करने के लिए दोस्तों आपको सिंपल इसमें क्या करना है, पहले मैं दोस्तों आपको इसमें बता दूँ इसमें हमिंग आती क्यों है। जैसे कि मान लीजिए हमारी ये प्लेट अभी अलग है, ठीक है दोस्तों, बॉडी से अलग है और बॉडी पे हमारा पेंट है। जब बॉडी पे हमारा पेंट होता है, हम इस प्लेट को इसमें कस देते हैं तब भी हमारी हमिंग आती है। कोई बॉडी पे हमारा पेंट होता है, ठीक है दोस्तों, जब तक हमारी ये प्लेट बॉडी से पूरी तरह से अटैच नहीं होगी तब तक हमारी हमिंग आती रहती है। ठीक है, जैसे हम यहाँ पर हाथ लाएंगे, ये हमारी हमिंग ख़त्म हो गई। ठीक है दोस्तों, अब हम एक तो हमारा रास्ता वो होता है जैसे कि एक की, जैसे हम कहीं पे आप देख रहे हो दोस्तों, कहीं पे मंदिर उंदिर में जहाँ पे स्पीकर लगा के बजाते हैं, एम्पलीफायर बजाते हैं उसको, माइक वगैरह, तो वहाँ पर वो एक कील ज़मीन में ठोक के अपने एम्पलीफायर को अर्थ देते हैं। पर दोस्तों ये 4440 की डेग है, ठीक है दोस्तों। तो इसमें दोस्तों ऐसा कुछ सिस्टम होता नहीं है इसमें दोस्तों, प्रॉपरली इसमें हमिंग को ख़त्म करना होता है। ये हर जगह कीलें नहीं ठोकी जाती। अब दोस्तों प्रॉपर इसका एक सोल्यूशन बताऊंगा, इससे आप 100% की हमिंग को बिल्कुल ही प्रॉपरली ख़त्म कर सकते हो दोस्तों। उसके लिए दोस्तों आपको इसमें एक वायर लेना होगा। वायर किस तरह का लेना होता है वो मैं आपको इसमें बता दूंगा, जैसे बता क्या दूंगा, बता ही दे रहा हूँ। जैसे हमारे पास यहाँ पे रेड कलर का वायर है, ठीक है दोस्तों, आपको इस तरह से वायर लेना है। इसको आपको दोनों साइडों से यहाँ पर छील लेना है। इसको इस तरह से हम दोनों साइडों से यहाँ पर छील लेंगे इस तरह से। ठीक है दोस्तों, थोड़ा मोटा नहीं है, हम ये हमारा काफ़ी पतला वायर है, थोड़ा मोटा था, हमको इसमें एक वायर लेना होगा। वायर को हम सिंपली इसमें हम कनेक्ट कहाँ पे करना है वो भी मैं आपको बता दूंगा। यार दोस्तों आपको इस तरह से एक वायर लेना है, यहाँ पर इस तरह से हमने ये छील लिया है। ठीक है दोस्तों, आपको करना है यहाँ पर एक बॉडी को खरोचना है इस तरह से। इस तरह से बॉडी को खरोच के यहाँ पर आपको इस तरह से यहाँ लेना है और इस वायर को अटैच कर देना है। पहले यहाँ पर आपको सोल्डिंग कर देना है दोस्तों बढ़िया करके, जिससे कि आपकी बॉडी में दोस्तों किसी प्रकार की हो। इस तरह से आपको बॉडी में यहाँ पर कर दिया। अब दोस्तों को एक सिरा लेना है, वो आपको यहाँ पर छीलना है इस तरह से। और दोस्तों ये वायर हमारा लगे कहाँ पे वो मैं आपको इसमें समझा दूँ। प्लेट को दोस्तों आपको इस तरह से उल्टा घुमाना है यहाँ पे इस तरह से। और इस प्लेट जो ये वाला वायर है वो दोस्तों आपको जो इसमें जो अर्थ का जो पूरा हमारी बॉडी पे अर्थ, मतलब पूरी प्लेट पे अर्थ का वायर है। जैसे अर्थ इसमें होता है एक निगेटिव मैंने मैं आपको समझा दूँ। इसका जो दोस्तों ये वाला पोर्शन है, इसमें वाइट वाला निशान है, ये दोस्तों हमारा निगेटिव है। ठीक है दोस्तों, यहाँ हमारा यहीं पे ही वायर हमारा अटैच होगा। ये वाला वायर हमारा निगेटिव पे ही हमको अटैच कर देना है। चाहे दोस्तों आपको यहाँ पर इस तरह से, ये हमारा जो आप देख रहे हो दोस्तों बड़ा वाला पोर्शन, ये हमारा पूरा अर्थ है। ठीक है दोस्तों, इस वायर को हमको दोस्तों यहाँ पर अटैच कर देना है इस तरह से। इस तरह से हमें अटैच कर देना है। अटैच करने के बाद सिंपली हमको इस तरह से प्लेट को अपनी घुमा देना है। प्लेट को आपको एक चीज़ का ध्यान रखें कि आपके तार ज़्यादा ना टूट जाए। अगर तार जब टूटे तब भी हमारी हमिंग आती है। इसे हम बाद में कसेंगे, ठीक है दोस्तों, पहले इसकी हम हमिंग को ख़त्म कर देंगे। इस पे भी हम यहाँ पर थोड़ा सा जंपर कर लेंगे। अब दोस्तों पहले तो हम अपने एम्पलीफायर को ऑन करते हैं। जैसे कि हमने यहाँ पर एसी वाले वायर इसमें ऐड करेंगे यहाँ पर।
ये दोस्तों हमारी इसकी हमिंग अभी हमारी इसमें आ रही है। अब जो आप जो ब्लैक वाला वायर है वो हम यहाँ पर अटैच करेंगे। ठीक है दोस्तों, ये हमारी हमिंग ख़त्म हो गई, ये हमारी 100% हमिंग ख़त्म हो रही है। भाई दोस्तों ऐसे क्यों होता है? अब जैसे जो पिन की आवाज़, जो हमारी दोस्तों अपने पिन की आवाज़ आ रही है वो हमारी कार्ड की आवाज़, जैसे कि ये वायर हमने हटा दिया, ये हमिंग हमारी ख़त्म हो गई। जो प्लेट की हमिंग है वो हमारी 100% ख़त्म हो गई। जो हमारी अब जी कार्ड की आवाज़ है, ये कार्ड की आवाज़ सॉन्ग आप प्ले करोगे तो ये ऑटोमेटिक ख़त्म हो जाएगी। आपको सिंपली इसका अर्थ लेना है और एक वायर आपको यहाँ पर बॉडी पे इस तरह से अटैच कर देना है। आपकी जो हमिंग थी दोस्तों वो आपकी ख़त्म हो गई। ठीक है दोस्तों, ये हमारी कार्ड का साउंड है। जो आप इसमें पिन की आवाज़ सुन रहे हैं ये हमारा कार्ड का साउंड है। ठीक है दोस्तों, अगर आई होप दोस्तों इसका मैं कभी ना कभी सोल्यूशन निकाल दूंगा। दोस्तों अगर आप अच्छी क्वालिटी का कार्ड लोगे तो आपकी इसकी पिन की साउंड आपको सुनाई नहीं देगा। अगर आप दोस्तों लोकल कार्ड खरीदते हो दोस्तों मार्केट से तो आपको वहाँ पर पिन का साउंड हमें सुनाई देता है। ठीक है दोस्तों, आपकी ये प्रॉब्लम बिल्कुल हल हो जाएगी दोस्तों। अगर आपको सिंपली आपको दोस्तों एक बार इस तरह से, जैसे अब ये हमारी आने लगी, सिंपली आपको दोस्तों एक बार का कमाल है, एक ताल लगाने पर आपकी 100% हमिंग खत्म हो जाएगी। आई होप दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कर दें दोस्तों, कर जरूर देना दोस्तों। एक वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है। अभी दोस्तों सारे हमने पंखे वगैरह बंद करके आपको दोस्तों एक वीडियो बना के हमने आपको दिखाया। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। बाय बाय दोस्तों, आई होप आप लोग अच्छे होंगे।